एक अमरूद से भरा ट्रक शहर जा रहा होता है। तभी एक अमरूद ट्रक से उछलकर जमीन पर आ गिरता है। जमीन में हल्की नमी होने के कारण कुछ दिनों में उस अमरूद से एक छोटा अंकुर निकल आता है, लेकिन तेज धूप के कारण जमीन पर दरारें पड़ने लगती हैं और पौधा सूखने लगता है। तभी एक जेब्रा रोज अपने मुंह में पानी भरकर लाता और थोड़ा थोड़ा पानी उस पौधे में डाल देता। कुछ साल बाद वह पौधा एक बड़े से अमरूद के पेड़ में बदल जाता है और उसमें ढेर सारे अमरूद लगाते हैं। जेब्रा और जंगल के दूसरे जानवर रोज उसी पेड़ की छाया में बैठकर विश्राम करते। लेकिन एक दिन एक बड़ा सा एनाकोंडा सांप आता है और पेड़ से लिपट जाता है और पेड़ को जड़ से उखाड़ देता है। फिर जेब्रा रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब